डियर स्टूडेंट्स, आज मैं क्लास फर्स्ट ईयर सब्जेक्ट इंग्लिश चैप्टर सेकंड के क्वेश्चन आंसर समझाने जा रहा हूँ। व्हाट प्रिकॉशंस डिड द नरेटर द कैप्टन टेक व्हेन ह्यूज वेव स्ट्रक द बोट ऑन जनवरी 2? क्या सावधानियाँ नरेटर मीन्स कहानी कहने वाले या कथाकार कैप्टन ने अपनाए जब बड़ी बड़ी लहरें 2 जनवरी को नाव से टकराईं? ह्यूज वेव्स केम रोलिंग टुवार्ड द बोट। विशाल लहरें लुढ़कती हुई आईं टुवार्ड द बोट। किसकी तरफ? बोट की तरफ। The howling of gales and spray was painful to the ears. जो गेल्स होती हैं एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग विंड्स होती हैं, अत्यधिक मजबूत हवाएं यानी प्रचंड हवाएं होती हैं, उनकी आवाज़ होलिंग एंड स्प्रे छिड़काव वाज पेनफुल टू द ईयर्स कानों के लिए दर्दनाक था। फर्स्ट ऑफ ऑल पहले दे डिसाइडेड टू स्लो डाउन द बोट। पहले उन्होंने बोट को धीमा करने का निर्णय किया। स्टॉर्म जेब वाज ड्रॉप्ड हैवी। तूफान की जो छोटी पाल होती है वो ड्रॉप्ड हैवी बहुत भारी हो गई। मूरिंग रोप्स वर लूप्ड अक्रॉस द स्टर्न। जो मूरिंग का मतलब होता है रोप्स, किश्ती को लंगर से बांधने की रस्सी, वो जहाज के पिछले हिस्से से लगा दी गई। दे वेंट थ्रू देयर लाइफ रैफ्ट एरिल। वे गए जैसे जीवन रूपी नौका के माध्यम से चल रहे थे। हाउ डिड द नरेटर एक्सेप्ट हिज अप्रोचिंग डेथ? कैसे कथाकार ने आती हुई मृत्यु को स्वीकार किया? वाई वाज ही स्टिल पीसफुल? लेकिन अभी भी वह शांति से भरा हुआ क्यों था? द नरेटर सॉ ए टोरेंट ऑफ ग्रीन एंड वाइट वाटर ब्रेकिंग ओवर द शिप। जो कथाकार ने समीस देखा, ये टोरेंट माने होता है प्रचंड धारा, काय की ग्रीन एंड वाइट वाटर, हरे और सफ़ेद पानी की। ब्रेकिंग ओवर द शिप, किसके? जहाज को तोड़ती हुई अर्थात जहाज के ऊपर आती हुई। हिज हेड स्मैश्ड इनटू द व्हील, और उसका सिर भी उस झंझावत में अर्थात जो पानी के चक्र में पूरी तरह नष्ट हो गया। ही फेल्ट हिमसेल्फ फ्लाइंग ओवर बोर्ड एंड सिंकिंग बिलो। कभी तो वह अपने को ऊपर उठता हुआ ओवरबोर्ड अर्थात जहाज की छत है उससे ऊपर, एंड सिंकिंग कभी नीचे डूबता हुआ द वेव्स लहरों में महसूस करने लगा। ही वॉज लूजिंग कॉन्शस, अब वह अचेत होता जा रहा था। ही एक्सेप्टेड हिज अप्रोचिंग डेथ, अपनी आती हुई मृत्यु को उसने स्वीकार किया। विदाउट मर्मरिंग, बिना किसी बड़बड़ाहट के। ही फेल्ट क्वाइट पीसफुल, उसने अपने को बिल्कुल शांतपूर्ण माना, महसूस किया। इवन व्हेन डेथ वाज अप्रोचिंग, जब उसकी मृत्यु भी आ रही थी तब भी। हाउ डिड द नरेटर हर्ट हिमसेल्फ ऑन जनवरी 2? 2 जनवरी को नरेटर ने अपने आप को कैसे हर्ट चोटिल पाया? बिफोर हेडिंग ईस्ट फ्रॉम केपटाउन, केपटाउन से पूर्व की तरफ जाते हुए द नरेटर एम्प्लॉयड 2 क्रूमैन। जो नरेटर ने 2 जत्थे वाले व्यक्ति ले लिए। दे वर लैरी विजिल एंड स्विस हर्व सैगलर। वे लैरी विजिल और स्विस हर्व सैगलर थे। दे वर टू हेल्प देम, उन्हें उनकी सहायता करनी थी। वन ऑफ द वर्ल्ड्स रफेस्ट सीज, दुनिया के सबसे खराब समुद्र में से एक में। द सदर्न इंडियन ओशन, दक्षिणी भारतीय महासागर में।
या हिंद महासागर में। लैरी एंड हर्ब डिड देयर जॉब क्वाइट वेल। लैरी और हर्ब ने अपना कार्य बहुत अच्छी तरह से किया।